हेलो एवरीबॉडी, हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास 9th की बुक बिहाइव, जिसके पोएट्री सेक्शन जिसका नाम है द लेक आइसल ऑफ इनिसफ्री। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसकी। तो कविता का जो परिचय है वो इस भाग में दे रखा है। इसमें लिखा है, दिस वेल नोन पोएम एक्सप्लोर्स द पोएट्स लॉन्गिंग फॉर द पीस एंड tranquility of Innisfree, a place where he spent a lot of time as a boy। यह कविता शांत और नीरव इस इनिसफ्री जो झील की टापू है वहाँ पर जाने का अच्छा रखता है। वह स्थान जहाँ वह बालक के रूप में अपने समय को व्यतीत कर चुका है। यह पोयम एक लिरिक है, अर्थात अपने मनोभाव को व्यक्त करने का एक माध्यम। तो पहला पैराग्राफ जो है वह यहाँ पर लिखा गया है लेखक के द्वारा। उसमें कहा गया है, आई विल अराइज एंड गो नाउ एंड गो टू इनिसफ्री एंड अ स्मॉल केबिन बिल्ड देयर ऑफ क्ले एंड वाटल मेड 9 बीन रोज विल आई हैव देयर a hive for the honey bee and leave alone in the bee loud glade। कवि इन पंक्तियों में कह रहा है, मैं उठूंगा और अब जाऊंगा। कहाँ जाऊंगा? इसका जवाब वह स्वयं देता हुआ कहता है, डब्ल्यू बी येट्स कहता है, वह कह रहा है कि वह इनिसफ्री जाऊंगा। इनिसफ्री शांत और निर्जन या एकांत टापू है, झील का टापू है। वहां जाकर शांति चाहता है। वहां पर वह मिट्टी और टहनियों को गूंथ करके एक छोटी सी कुटिया बनाऊंगा और वहां पर सेम की 9 पंक्तियां लगाएगा और मधुमक्खियों का छत्ता रखेगा और मधुमक्खियों की भिनभिनाहट के गूंजते हुए स्थान पर वह अकेला रहेगा। अगले पैराग्राफ में कवि कह रहा है, एंड आई शैल हैव सम पीस देयर फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो ड्रॉपिंग फ्रॉम द वेल्स ऑफ द मॉर्निंग टू वेयर द क्रिकेट सिंग्स देयर मिडनाइट्स ऑल ग्लिमर एंड नून अ पर्पल ग्लो एंड इवनिंग फुल ऑफ द लाइनेट्स विंग्स। इस पैराग्राफ में कवि कह रहा है कि मुझे वहां शांति मिलेगी, क्योंकि शांति है वह बूंदों टपकती हुई बूंदों की तरह धीरे से आती है। यह शांति सुबह के घूंघट से टपकती है। वहां झिंगुर गाता रहता है। वहां आधी रात में भी एक मध्यम प्रकाश रहता है और दोपहर में एक बैंगनी चमक और शाम को लिनेट पक्षियों के पंखों से आसमान भरा हुआ रहता है। अगले और लास्ट पैराग्राफ में कवि कह रहा है, आई विल अराइज एंड गो नाउ फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे आई हियर द लेक वाटर लैपिंग विद द लो साउंड्स ऑफ बाय द शोर वेल while I stand on the roadways or on the pavements grey I hear it in the deep heart's core। इन पंक्तियों में कवि कह रहा है कि मैं खड़ा होऊंगा और